विचलित हर इंसान होता है, विचलित हर लोग होते हैं। जब भी अगर मैं विचलित होता हूँ तो रश्मि रथी के तृतीय सर्ग को पढ़ता हूँ। रश्मि रथी की बात करें तो आपको रामधारी सिंह दिनकर याद आने चाहिए। रश्मि रथी के तृतीय सर्ग में उस समय का वर्णन किया गया है जब पांडव अज्ञातवास पूरा कर वापस आ जाते हैं और भगवान श्री कृष्ण कौरवों और पांडवों की सुलह करवाने के लिए हस्तिनापुर जाते हैं। भगवान श्री कृष्ण के कहने पर दुर्योधन पांडव को 5 गांव तो नहीं देते, उल्टा सैनिकों से उन्हें ही बंदी बनाने को कहते हैं। आगे क्या हुआ हम लोग जानते हैं रश्मि रथी के तृतीय सर्ग से। कृष्ण की चेतावनी। हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन को साहस। पावक के कनक सदृश तप पर, विरत लिए कुछ और प्रखर। नस नस में तेज प्रवाह लिए, कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। मुख से कभी न उफ कहते हैं, संकट का चरण न गहते हैं। जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरतनित रहते हैं। सूलों का मुख नशाने को, बड़खुद विपत्ति को पर छाने को। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके वीर नर के मग में। खमठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखर। मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुण बरे एक से एक प्रखर, है छिपे मानवों के भीतर। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीज उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वह पाता है। पीसा जाता है जब इच्छुदंड, झरती रस की धारा अखंड। मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का सिंगार। जब फूल पिरोए जाते हैं, हम उन्हें गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ। अतुलित यस्क्रेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ। जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं। मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोड़ते हैं पल पल। सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं हमें जगाकर ही। वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रन एक नहीं। वर्षा अंधर आपत अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड। वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में शाल न मिलते हैं। कंकड़ियाँ जितनी सेज सुघर, छाया देता केवल अंबर। विपदाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियाँ सुनाती हैं। जो लाछा गृह में जलते हैं, वो ही सुरमा निकलते हैं। भटके विपत्तियों पर छाजा, मेरे किशोर मेरे ताजा। जीवन का रस छन जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे। तू स्वयं तेज भयकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है। वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम। सह धूप धाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को। दुर्योधन को समझाने को, भीष्म विध्वंस बचाने को। भगवान हस्तिनापुर आए, पांडवों का संदेशा लाए। दो न्याय अगर दो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम। रखो अपनी धरती तमाम। हम यही खुशी से खाएंगे, परिजन पे अशीना उठाएंगे। दुर्योधन ये भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका। उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुष्य पे छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने विषम ओंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज बोले, भगवान कुपित होकर बोले। जंजीर बढ़ा तू साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख गगन तुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है। मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय है संकार सकल। अमर्त्य फूलता है मुझ में, संहार झूलता है मुझ में। उदयाचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्षस्थल विशाल। भुज पड़ी थी बंध को घेरे है, मैनाक मेरु पग मेरे है। दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकर, सब हैं मेरे मुख के अंदर। दृघो तो दृश्य अकांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख। चर अचर जीव छर अक्षर,
नश्वर मनुष्य सुरजाति अमर, सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सरित सतकोटि सिंध, सतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, सतकोटि विष्णु जलधि धनेश, सतकोटि रुद्र सतकोटि काल, सतकोटि दंडधर लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साध इन्हें, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रण। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में नी तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझी में पाते हैं, फिर लौट मुझे ही में आते हैं। जिव्या से कटती ज्वाल सघन, सांसों से पाता जन्म पवन। पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर। मैं जभी मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधने चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन। सूने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कब सकता है। हितवचन तूने माना नहीं, मैत्री का मूल्य न पहचाना। तो ले मैं भी अब चाहता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रन होगा, जीवन जय या मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वहनी प्रखर। फनसेस नाग का डोलेगा, विकराल काल मुँह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विस्वान बुंद से छूटेंगे। वायस श्रृगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुज के छूटेंगे। आखिर तू भूयाशी होगा, हिंसा का परदाई होगा। थी शबासन सब लोग डरे, चुप थे या बेहोश पड़े। केवल दो नर न आघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोर खरे प्रभुमुद निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। अब हम लोग रश्मिरथी के तृतीय सर्ग भाग 3 को देखते हैं। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रन गर्जन घोर चले। सामने क्रन सकुचाया सा, अमिला चकित भरमाया सा। हरि बरे प्रेम से कर धर कर, ले चले उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा हाय, अवशेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विस्व्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस केवल रण, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है, मती गई मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को बोंधू कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोषित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्शन विष्णन बिल्लाएंगे, बच्चे अन्नाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं। जब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने। तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राग्नि अभी तल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझमें जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुथी का प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता है, कौरवों के दल में रहता है। सहर चाप उठाए 8 प्रहार, पांडव से लड़ने हो तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। नीज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, कब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी तेरे, है जहाँ 5 भ्राता मेरे तेरे। बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोंद मनाएंगे। कुंती का तू न तनय ज्येष्ठ, बलबुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट घेरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखाड़ेंगे। पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्माधीप चंवर डुलाएगा। पहरे पर पार्थ पवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुम्हें पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब
पाएंगी कुंती फूली न समाएंगी। रन अनाशय रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब सब गीत खुशी से गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यस यस मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव तो तन रन रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बरी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिनमणि से सुनकर कही कथा, मैं भोग चुका हूँ गलानी व्यथा। मैं ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन यह सोच करता हूँ। कैसी होगी वह माँ कराल, निस्तन से जो शिशु को निकाल। धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिनको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, आती फिर उसको फेंक कहीं। नागिन होगी यह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ ना कहिए। सुनना ना चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नहीं नारी कुलपाती थी, सर्पनी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुतने समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगाकर ये, मेरे कुलवंश छिपा कर ये। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। यह वो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर तनी रही। कन्या वो रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। हर रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल जो चलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिप कर भी तो सुधि ले ना सकी, छाया अंचल की दे ना सकी। 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझे पतित पुत्र से दूर रही। मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि वह अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन को घबराने पर। नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझ में दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर या नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी न था एक दिन, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय। किंचित न से स्नेह दर्शाता था, विस्व्यंग सदा बरसाता था। उस समय स्वंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके। चुंबन से कौन मुझे भरकर, तारना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में मैं था पड़ा, किसका स्नेह पाप बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, निरपता दे महिमाता मान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदत भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके। राजा रंक ने बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके। कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नवजीवन दिया उसने। है रेनी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य यह सूर्य ओम। तनमन धन का दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सूरपुर से मैं मुख मोरूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर, ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया।
अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। कुंती का मैं भी एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय, संसार मुझे दुख का धिक्कारेगा, मन में यही वह विचारेगा। फिर गया तुरत जब राज मुझे, वह यह कर्ण बड़ा पापी निकला, मैं ही ना सहूँगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर के ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ दिया, संबंध अनोखा जोड़ दिया, कोई भी ना कभी ये चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान।